नमस्कार, क्विक इंडिया चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आपके व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल का आवाज़ नहीं आ रहा है, आपको पता नहीं चल रहा है, आप कॉल पे बात करते हैं या उधर से कॉल आ रहा है तो आपको आवाज़ नहीं आता है और इस प्रॉब्लम को आप ठीक करना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको क्या करना है कि अपने व्हाट्सएप को आपको रिसेंट से हटा देना है। हटाने के बाद अब आपको सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ढूंढना है। ढूंढने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको थोड़ा ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपके फ़ोन में एक साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिखेगा। अब आपको वहां पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको यह चेक कर लेना है कि आपके फ़ोन में मीडिया और रिंगटोन का वॉल्यूम कम है या नहीं। अगर आपका मीडिया या रिंगटोन का वॉल्यूम कम है तो आपको इस तरह से इसको खींच के आपको फुल कर लेना है। फुल करने के बाद अब आपको क्या करना है कि आपको यहाँ से बैक करना है। बैक करने के बाद आपको ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है। उसके बाद आपके फ़ोन में एक ऐप्स का ऑप्शन दिखेगा या ऐप मैनेजमेंट या आपको ऐप लिस्ट का ऑप्शन मिलेगा। तो आपके फ़ोन में जो भी ऑप्शन है आपको उस पर क्लिक करना है। तो हमारे फ़ोन में ऐप्स है तो चलिए ऐप्स पे क्लिक करते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है कि आपको मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना है और ऊपर की ओर स्क्रॉल करना है और आपके फ़ोन में जो भी ऐप इंस्टॉल होगा यहाँ पे दिखने लगेगा। अब इसमें आपको क्या करना है कि व्हाट्सएप को आपको ढूंढ लेना है। ढूंढने के बाद अब आपको व्हाट्सएप पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर में आपको एक स्टोरेज का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है और नीचे में आपको एक क्लियर डाटा का ऑप्शन दिखेगा। आपको यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको मैनेज स्पेस या आपको क्लियर डाटा नहीं करना है। आपको क्या करना है कि आपको क्लियर कैश पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको ओके करना है। इतना करने के बाद आपको बैक करना है। उसके बाद आपको नीचे में एक नोटिफिकेशन का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन बंद है तो यहाँ से आपको इसको चालू कर लेना है और उसके बाद आपको बैक करना है। बैक करने के बाद इसको यहाँ से रिसेंट से हटा देना है। हटाने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको फिर से सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको व्हाट्सएप टाइप कर लेना है। टाइप करने के बाद आपको सर्च करना है। सर्च करने के बाद अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप का अपडेट आया हुआ है तो आपको अपडेट करना है। अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप का अपडेट नहीं आया हुआ है तो आपको क्या करना है कि यहाँ से इसको रिसेंट से हटा देना है। तो चलिए यहाँ से हम व्हाट्सएप को रिसेंट से हटा देते हैं। उसके बाद अब आपको क्या करना है कि अपने फ़ोन में व्हाट्सएप को ओपन करना है। तो चलिए व्हाट्सएप को ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद अब आपको क्या करना है कि व्हाट्सएप पे आपको वीडियो कॉल लगाना है। उसके बाद आपके फ़ोन में जो आवाज़ नहीं आ रहा था वह आवाज़ आने लगेगा। तो इस तरह से आप व्हाट्सएप के वीडियो कॉल के साउंड प्रॉब्लम को आप ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।